Hello students, welcome to online classes of CATGE. We are today meeting with lecture 4 of the chapter the third level. Before this we did lecture 1, lecture 2 and lecture 3 in which we covered almost 85% of the chapter now, and today we are supposed to finish the last part of our chapter and we need to summarize and analyze the whole story. Before we go ahead with today's discussion, let us quickly revise what we have studied till now. We have studied that Charlie, the protagonist of the story, lives in New York, Manhattan, but wishes to secretly escape to Galesburg, Illinois, the place of his childhood days, the supposedly happy place, the place where there is no stress in life. He wants to escape to that life. And since he cannot physically go there, his mind, his escapist mind, discovers a third level which he imagines that he has actually seen and actually visited at the Grand Central Station. In the earlier lectures, we saw that he visited the third level of Grand Central Station where he saw so many things. Later, he could not buy tickets because he did not have the actual currency. Even after that, Louisa, his wife, got very scared. He exchanged his $300 for older currency notes. And sometime after, he tells you, the readers, that his psychiatrist friend Sam Wiener had disappeared. He had rather gone to the happy world of Galesburg, Illinois. Now, and he took the train from the third level. So one thing is sure, that third level really exists. Louisa, his wife, also now believes this. Charlie tells us. Louisa, his wife, also believes now that third level is really there, and Louisa and Charlie are looking for a third level. We have discussed everything, all of this, in lecture number 3. We also studied how he got to know that his friend Sam Wiener, his psychiatrist, had gone to Galesburg. How do we know that? Because he tells us that one night he was browsing through his old stamp collection and he was browsing across his first day covers, his grandfather's collection. And during browsing the collection of first day covers, he found one first day cover with a stamp very, very old. And there he found the date was July 18, 1894, and that first day cover, usually first day covers did not have anything written inside or any paper that contained anything in written, but this first day cover that he found, it contained a paper which carried some text content, some letter. So जब इसको वो first day cover मिला अपने collection में, he opens that first day cover, that envelope, and inside the envelope he finds a piece of paper जिस पर एक चिट्ठी लिखी हुई थी. हम लोग अपने lecture 3 को यहीं पे exact finish किए थे, वहीं से pick किया जाए अपने कहानी के धागे को. We saw exact, हम लोग last lecture में यहीं पे थे. The paper inside wasn't blank. अंदर वाला कागज आज खाली नहीं था. तो अंदर वाले कागज पे क्या लिखा हुआ था? जिस फर्स्ट डे कवर को उसने खोला, उस पे क्या लिखा हुआ था? उसमें एक चिट्ठी थी. दिस वॉज द लेटर. अंदर के कागज पर यही लिखा हुआ था. लेट अस सी क्या लिखा था. ये चिट्ठी पे एड्रेस लिखा था. तुम जानते हो कि लेटर्स में एक सेंडर्स एड्रेस भी होता है. ये देखो सेंडर्स एड्रेस, 941 Willard Street, Galesburg, Illinois, July 18, 1894. ये क्या चीज है बताओ? ये है हमारा सेंडर्स एड्रेस, यानी जिस सेंडर ने ये चिट्ठी भेजी है ये उसका एड्रेस है. तो वो सेंडर कहां से भेज रहा है? He is writing from Galesburg, Illinois. And what is the date of writing? The date of writing the letter. What is the date of writing the letter? July 18, 1894. So the letter was written on July 18, 1894. And to whom is the letter being written? The letter is being written to Charlie.
Charlie means Charlie means the letter has been written to Charlie. तो चार्ली को चिट्ठी लिखी किसनी है? यहां देखा जाए, It's worth it, believe me, the note is signed Sam. Oh my God, Sam Wiener, the same psychiatrist. The letter was written to Charlie. And who had written the letter? The letter was written by, let us see, the note is signed Sam. Oh my God, who wrote the letter? It was the psychiatrist friend Sam who wrote the letter to Charlie. क्या तुम ये देख पा रहे हो चिट्ठी लिखी किसने है? चार्ली को एक चिट्ठी मिलती है फर्स्ट डे कवर अपने दादाजी के कलेक्शन के अंदर. उसके अंदर एक कागज है, उस पर चिट्ठी लिखी हुई है. चिट्ठी किसने लिखी है? इट्स सैम वीनर द साइकियाट्रिस्ट. अरे वही सैम वीनर जो इस दुनिया में अचानक गायब हो चुका है. और वो कहां चला गया है? चार्ली के अनुसार वो गैलेसबर्ग जा चुका है और गैलेसबर्ग से उसने चार्ली को चिट्ठी लिखी है. देखो, गैलेसबर्ग से चिट्ठी लिखी है, ये बात कैसे प्रूव होती है? क्योंकि चिट्ठी पे एड्रेस गैलेसबर्ग का है. उसके बाद बताओ किस तारीख को लिखी? जुलाई 18, 1894 को उसने चिट्ठी लिखी है. जुलाई 18, 1894. और हम लोग की जो कहानी चल रही है वो कहानी का जो एक्चुअल टाइम है, जो अभी जो प्रेजेंट है, इस कहानी का जो प्रेजेंट है वो तो 1950s है. सैम कहां चला गया? सैम चला गया 1894 के गैलेसबर्ग में चला गया. अरे उसी गैलेसबर्ग, उसी टाइम जहां पे चार्ली सीक्रेटली भाग जाना चाहता है. तो सैम तो पहुंच ही चुका है वहां पे. चार्ली के अनुसार सैम भी वहीं चला गया. सैम ने तारीख क्या लिखी है? जुलाई 18. जरा एक बात बताओ, क्या तुम्हें ये बात याद है कि चार्ली किस तारीख को थर्ड लेवल गया था? चार्ली के थर्ड लेवल जाने की तारीख थी जून 11, 1894. ये चार्ली के थर्ड लेवल जाने की डेट थी जून 11, 1894. चार्ली जून 11 को गया थर्ड लेवल में. उसके बाद उसको थर्ड लेवल फिर खोजा तो मिला नहीं. काफी दिन तक खोजता रहा और एक समय के बाद उसने कहा कि मेरा दोस्त सैम वीनर डिसअपीयर कर गया है. वो खुद थर्ड लेवल के रास्ते गैलेसबर्ग जा चुका है. मेरी वाइफ लुइजा को भी ये विश्वास हो गया है कि थर्ड लेवल है और हम दोनों मिलकर खोज रहे हैं. और तुम देखो बच्चों कि जून 11 को चार्ली गया था और जुलाई 18, एक महीने के बाद, एक महीने से भी थोड़ा ज्यादा, एक महीने बाद सैम ये चिट्ठी लिख रहा है. यानी इसके बीच में टाइम गैप भी है. यानी लग रहा है जैसे हां, सच में सैम वीनर गैलेसबर्ग जा चुका होगा और वहां जाके चिट्ठी लिख रहा है. अब हमारे लिए यह जानना जरूरी है कि आखिर सैम वीनर ने चार्ली को चिट्ठी में क्या लिखा है. ऐसा क्या लिखा है कि चार्ली को यह विश्वास हो गया कि थर्ड लेवल सचमुच है? लेट्स सी. सैम वीनर ने लिखा, चार्ली आई गॉट टू विशिंग दैट यू वर राइट. चार्ली, मैं तो हमेशा से चाहता था कि मैं बिलीव करूं कि तुम सच बोल रहे हो. देन आई गॉट टू बिलीविंग यू वर राइट. फिर मुझे लगा कि एकदम ही तुम सच बोल रहे हो. एंड चार्ली, इट्स ट्रू, आई फाउंड द थर्ड लेवल. बच्चों कौन बोल रहा है ये बात? ये बात सैम वीनर बोल रहा है, दैट आई फाउंड द थर्ड लेवल. हु इज दिस आई? अरे ये आई तो सैम है. आई फाउंड द थर्ड लेवल. I have been here 2 weeks. मैं 2 हफ्तों से यहीं पे हूं. And right now, down the street at the Delhi's. Delhi's मतलब Delhi's house. Delhi's मतलब Delhi's house. मैं यहां 2 हफ्ते से हूं और अभी उधर सड़क के उस तरफ Delhi's के घर पे somebody is playing a piano. क्या खुशनुमा दुनिया है, कोई पियानो बजा रहा है. And they are all out on the front porch singing Seeing Nelly Home. Seeing Nelly Home. Seeing Nelly Home. You must know this. What is Seeing Nelly Home? Seeing Nelly Home was an American song. I'll write it here. Seeing Nelly Home was an American song of 1850s. 1850s में ये गाना पॉपुलर था और वो सारे लोग मिलकर वहां पर, और वो 1894, ठीक है,
30-40 साल पहले के गाने तो हम गाते ही हैं, आज भी तो हम लोग पुराने गाने गाते हैं। तो 1894 में ये लोग 1850s का गाना गा रहे हैं, तो सब कुछ सही है, कुछ भी अनयूजुअल नहीं है। सो दे ऑल आर सिंगिंग सीइंग नेली होम एंड आई एम इनवाइटेड ओवर फॉर लेमनेड, मुझे भी बुलाया गया है कि आओ और नींबू शरबत मिलके पिया जाए। कम ऑन बैक चार्ली एंड लुइजा, कम ऑन बैक चार्ली एंड लुइजा, चार्ली एंड लुइजा कम बैक, तुम लोग भी आ जाओ, चार्ली और लुइजा तुम लोग भी आ जाओ, क्योंकि यहां आने के बाद बहुत अच्छा लगेगा। कीप लुकिंग टिल यू फाइंड द थर्ड लेवल, बच्चों ये ध्यान दो, कीप लुकिंग टिल यू फाइंड द थर्ड लेवल, इट्स वर्थ इट, बिलीव मी, कीप लुकिंग टिल यू फाइंड द थर्ड लेवल, इट्स वर्थ इट, बिलीव मी। थर्ड लेवल खोजते रहो चार्ली, रुकना मत, तब तक खोजते रहना जब तक तुम्हें थर्ड लेवल मिल ना जाए। थर्ड लेवल खोजना बिल्कुल भी पागलपन नहीं है, ये बहुत अच्छी चीज है, वाओ बहुत अच्छा है, इट्स वर्थ इट, बिलीव मी चार्ली। बच्चों कौन बोल रहा है ये बात? ये बात सैम वीनर बोल रहा है, उसका साइकियाट्रिस्ट, द सेम साइकियाट्रिस्ट हु हैड सेड दैट चार्ली थर्ड लेवल डज नॉट एग्जिस्ट, इट इज जस्ट अ वेकिंग ड्रीम विश फुलफिलमेंट फॉर यू। और सेम सैम वीनर के मुंह से चार्ली ने बुलवा लिया इस बात को, चार्ली के दिमाग ने बुलवा लिया। चार्ली का दिमाग बच्चों इमेजिन कर लेता है इन चीजों को, ऐसा इमेजिन करता है जैसे कि बिल्कुल सच हो, और उसके दिमाग ने इमेजिन कर लिया कि उसके साइकियाट्रिस्ट दोस्त ने ही उससे कह रहा है उससे कि चार्ली बहुत ही अच्छा है, थर्ड लेवल बिल्कुल एग्जिस्ट करता है, तुम जाओ खोजो और तुम भी गैलिसबर्ग आ जाओ। आप बताओ चार्ली के माइंड का सारा रेजिस्टेंस खत्म, क्योंकि विरोध करने वाला कोई बचा ही नहीं, साइकियाट्रिस्ट कह रहा है खोजो, लुइजा उसकी वाइफ को बिलीव हो ही गया है, अब दोनों मिलके खोज रहे हैं। क्या तुम्हें लगता है कि ऐसा असली में हो रहा है? ऐसा असली में कुछ नहीं हो रहा है, चार्ली को थर्ड लेवल बिल्कुल नहीं मिला है, उसका साइकियाट्रिस्ट आज भी यही कह रहा होगा कि थर्ड लेवल बिल्कुल नहीं है, ये जस्ट तुम्हारे माइंड का इमेजिनेशन है, लुइजा उसकी वाइफ आज भी डर रही होगी। तो फिर चार्ली ये सब क्या कर रहा है? चार्ली ये सब करके अपने दिमाग को सुकून दे रहा है, क्योंकि उसका दिमाग अगर इमेजिन नहीं करेगा, एस्केप नहीं करेगा, तो वो पागल हो जाएगा, ही विल गो मैड, सो हिज माइंड कीप्स ऑन इमेजिनिंग थिंग्स। उम्मीद करते हैं तुम लोग समझ पा रहे होगे। वी आर मूविंग टू द लास्ट पार्ट ऑफ द चैप्टर। सो सैम, फिर क्या हुआ इसके बाद? एट द स्टैम्प एंड कॉइन स्टोर आई गो टू, At the stamp and coin store I go to, I found out that Sam bought $800 worth of old style currency. तो जब मैं गया, जब मैं अपने stamp and coin store पे गया, जहां से मैं stamp खरीदता था, coins खरीदता था, मैं जब वहां गया तो मैंने सुना कि Sam ने कितना रुपया खरीदा था? $800 worth of old style currency. चार्ली के पास कितने पैसे थे ओल्ड स्टाइल? चार्ली हैड $200 ओल्ड करेंसी, और सैम कितना पैसा लेके गया है? मोर देन $800, अराउंड $800, यानी सैम के पास ज्यादा पैसे हैं, और सैम इतना सारा पैसा लेकर कहां चला गया? गैरिसबर्ग चला गया। तो सैम चार्ली बोलता है, अरे वाह सैम तो इतने पैसे लेके गया है, दैट ऑट टू सेट हिम अप इन अ नाइस लिटिल हे फीड एंड ग्रेन बिजनेस, ही ऑलवेज सेड दैट्स व्हाट ही रियली विश्ड ही कुड डू, ही विश्ड ही कुड डू। बोला बहुत सही, इतना सारा पैसा लेके गया है वहां पे, $800 ओल्ड करेंसी लेके गया है, तो इतने पैसों से तो वहां जाकर वो चाहे तो भूसे का बिजनेस कर सकता है, भूसे का बिजनेस, यू नो व्हाट इज हे बिजनेस, हे फीड एंड ग्रेन बिजनेस, अनाज का बिजनेस, भूसे का बिजनेस जो गाय खाती है, जानवर खाते हैं, तो चार्ली वहां जाकर भूसे का बिजनेस कर सकता है, अनाज का बिजनेस कर सकता है, अनाज बेच सकता है। और चार्ली मेरा दो, वेरी सॉरी आई मस्ट करेक्ट चिल्ड्रन, सैम चार्ली कहता है कि सैम $800 पैसे लेके गया है, और वहां जाकर सैम चाहे तो ये हे फीड और ग्रेन का बिजनेस कर सकता है। सैम हमेशा कहता था कि मेरा बहुत मन है यही सब बिजनेस करने का,
सैम ऐसा कहता होगा? पर्सनली हमें तो लगता है कि सैम ऐसा बिल्कुल नहीं कहता होगा, यह सब चार्ली का माइंड इमेजिन करता है। सैम कहता था कि मैं हमेशा से ऐसा बिजनेस चाहता था, ही ऑलवेज सेड दैट्स व्हाट ही रियली विश्ड ही कुड डू एंड ही सर्टेनली कैनॉट गो बैक टू हिज ओल्ड बिजनेस। अब उस दुनिया में जाकर अपना पुराना काम तो नहीं कर पाएगा। तुम बताओ सैम का पुराना काम था क्या? व्हाट वॉज सैम्स अर्लियर वर्क? बोलता है चार्ली, बोलता है नॉट इन गैलेसबर्ग इलिनॉयस इन 1894। अरे भाई अब उस दुनिया में जाकर अपना पुराना काम तो नहीं कर पाएगा ना। हिज ओल्ड बिजनेस, व्हाई? सैम वॉज माई साइकियाट्रिस्ट, सैम वॉज माई साइकियाट्रिस्ट। उस दुनिया में सैम साइकियाट्री का काम कैसे करेगा? चार्ली कहना चाहता है कि उस खुश दुनिया में, उस रिलैक्स दुनिया में किसी को साइकियाट्रिस्ट की जरूरत ही कहां होती थी। इट वॉज सच अ हैप्पी वर्ल्ड। अरे भाई साइकियाट्रिस्ट की जरूरत तो हम लोगों को है। चार्ली के अनुसार इस दुनिया में हमें जरूरत है। वेयर वी ऑल आर स्ट्रेस्ड, वेयर देयर हैज बीन वर्ल्ड वॉर्स, इनसिक्योरिटी, वॉर, वरी, टेंशन, स्ट्रेस, तब जरूरत है साइकियाट्रिस्ट की। उस दुनिया में किसको साइकियाट्रिस्ट की जरूरत थी? तो सैम उस दुनिया में जाकर साइकियाट्रिस्ट का काम तो नहीं कर पाएगा। ऑफ कोर्स जाके भूसे की दुकान खोलेगा, अनाज की दुकान खोलेगा, क्योंकि उस सिंपल दुनिया में हर कोई यही करेगा। स्वीट दुनिया, पुरानी दुनिया, जहां हम लोग पैसे लेकर बस भूसा बेचते थे, सिंपल सिंपल चीजें बेचते थे और बहुत सिंपल हैप्पी लाइफ जीते थे। तो चार्ली के माइंड ने इमेजिन कर लिया और कहानी कितनी गजब एब्रप्टली झटके से खत्म हुई। यानी हम लोग को अपनी कहानी का सारा आंसर मिल चुका है। हमारा आंसर यह है कि चार्ली वेकिंग ड्रीम विश फुलफिलमेंट का एक पेशेंट जरूर होगा। What has been responsible for pushing him into waking dream wish fulfillment? The modern day stress, fear, war, worry, insecurity, anxiety, all that has made him a patient of waking dream wish fulfillment. And because of which, he has become an escapist. He wants to escape this modern life and wishes to go to a happy imagined world of his childhood, to Galesburg, Illinois in 1894. वो असली में ऐसा इमेजिन करके भाग जाना चाहता है, लेकिन उसका साइकियाट्रिस्ट, उसकी पत्नी, उसके दोस्त सब कहते हैं कि नहीं चार्ली, ऐसा कुछ भी नहीं है, कोई थर्ड लेवल नहीं है, कुछ नहीं है, तुम सिर्फ इमेजिन कर रहे हो। तो चार्ली क्या करता है? चार्ली का माइंड थोड़ा फर्दर इमेजिन कर लेता है और यहां तक इमेजिन कर लेता है कि वो ये जानता है कि उसका दोस्त सैम वीनर, उसका साइकियाट्रिस्ट, खुद चला गया गैलेसबर्ग, खुद जाके चिट्ठी लिख के इसको बोल रहा है कि चार्ली आ जाओ, थर्ड लेवल में आ जाओ, थर्ड लेवल है, उसके थ्रू गैलेसबर्ग आओ। उसकी वाइफ लुइजा ये मान चुकी है और चार्ली जानते हो क्या कर रहा होगा? चार्ली फिर जाकर पागलों की तरह थर्ड लेवल को खोजने में लगा होगा, क्योंकि उसके माइंड को यह कमांड मिल चुका है कि थर्ड लेवल है और वो आराम से खोज सकता है। अब कितना भी लोग रेजिस्ट करें, चार्ली को इससे कोई प्रॉब्लम होने वाली नहीं है, बिकॉज चार्ली हैज इमेजिन्ड फॉर हिमसेल्फ दैट देयर इज नो रेजिस्टेंस। एवरीबॉडी नोज देयर इज अ थर्ड लेवल। तो बच्चों, हम उम्मीद करते हैं कि तुम इस बात को बहुत अच्छी तरह से समझ गए होगे, विच आई हैव ट्राइड माई बेस्ट टू एक्सप्लेन टू यू। इस कहानी के अंदर अब आ गया है समय कि हम लोग इस कहानी को एनालिसिस पे चले जाएं। इस कहानी के, इस स्टोरी को एनालिसिस की बहुत सख्त जरूरत है। सो विच आई विल डू फॉर यू, इस कहानी को एनालिसिस की जरूरत है। और हम लोग इसके एनालिसिस कैसे करेंगे, आई जस्ट टॉक अबाउट इट। सबसे पहले हम लोग इस स्क्रीन को यहां कर लें, और चैप्टर गोज देयर। अब हम लोग इस चैप्टर को समझने के लिए करना क्या है? सबसे पहले देखा जाए कि इस कहानी में हो क्या रहा है, एक बार समझा जाए। इस कहानी का जो टाइमलाइन है, पहले इसको एक बार समझा जाए। इसका जो टाइमलाइन है बच्चों, इसका टाइमलाइन, लेट मी चेंज द कलर फॉर यू। इस कहानी का जो टाइमलाइन है, इस कहानी के जो प्रेजेंट हैं
बच्चों इस कहानी का जो प्रेजेंट टाइम है, प्रेजेंट टाइम वो है, देखो हम लोग कह सकते हैं वो जरूर 1950s है। और चार्ली किस दुनिया में जाना चाहता है? चार्ली वॉन्ट्स टू गो टू द वर्ल्ड ऑफ 1894। सो चार्ली वॉन्ट्स टू गो टू 1894 एंड हम लोग का टाइम है 1950s। इस कहानी को देखो कि ऑथर ने, जैक फिनी ने कितना लॉजिकली पुट किया है सारी चीजों को। इस कहानी में एक क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन है विच आई विल ट्राई टॉकिंग टू यू। ये देखो यहां पे हम लोग एक बार क्वेश्चन पे आ जाए। ये देखो इस क्वेश्चन में यहां लिखा हुआ है, तुम अपनी बुक में, अपनी टेक्स्ट बुक में देख सकते हो, ये तो हम तुम्हारे बस रेफरेंस के लिए यहां पे रखे हैं। यहां लिखा है डू यू सी एन इंटरसेक्शन ऑफ टाइम एंड स्पेस इन द स्टोरी। ये क्वेश्चन लिखा हुआ है, ये डू यू सी, ये डू यू सी एन इंटरसेक्शन ऑफ टाइम एंड स्पेस इन द स्टोरी। क्या तुम्हें इस कहानी में टाइम और स्पेस का इंटरसेक्शन दिखाई पड़ता है? इंटरसेक्शन टाइम एंड स्पेस, क्या वक्त और स्थान, वक्त और स्थान क्या इंटरसेक्ट कर रहे हैं इस कहानी के अंदर? हां कर रहे हैं। कभी चार्ली 1950s की दुनिया में होता है और कभी कभी चार्ली अचानक पहुंच जाता है 1890s में। कभी सैम वीनर 1950s की दुनिया में था, कभी 1890s में चला गया और 1890s से एक चिट्ठी लिखा जो 1950s में बैठे हुए चार्ली पढ़ पा रहा है। क्या ये अपने आप में टाइम एंड स्पेस का इंटरसेक्शन नहीं है? यही वो चीजें हैं विच मेक दिस स्टोरी अ साइंस फिक्शन। क्या हो रहा है इसमें? अचानक से कोई कैरेक्टर अपनी जगह बदल ले रहा है, अचानक से कोई इवेंट ऑफ द पास्ट कम्स टू इंटरसेक्ट विद द इवेंट एंड प्लेस ऑफ द प्रेजेंट, और समथिंग ऑफ द प्रेजेंट मूव्स टू समटाइम इन द पास्ट। तो ये इतना तेज इंटरसेक्शन हो रहा है जिसके कारण कि रीडर काफी हद तक कंफ्यूज भी हो सकता है, पर यही वो चीज है जो तुमको सोचने को मजबूर करती है, इसको एक अच्छा साइंस फिक्शन बनाती है। मगर बच्चों यू हैव टू अंडरस्टैंड दैट अ गुड साइंस फिक्शन इज मेड व्हेन देयर इज नॉट ओनली इमेजिनेशन, थिंग्स हैव टू बी पुट वेरी वेरी लॉजिकली ऑल्सो। What is a science fiction? A science fiction is something in which there is a right mix of science and story. Fiction means story, imagination. So when scientific facts come and merge with the imagined things, then what is born is a science fiction. तो एक बार चेक करके देखा जाए कि क्या हमारी कहानी में सारी बातें साइंटिफिकली, लॉजिकली पुट की गई हैं या नहीं की गई हैं। एक बार इसको हम लोग चेक कर लिया जाए। देखो ये कहानी 1950s की है। इस कहानी के शुरू में एक बार प्रेसिडेंट रूजवेल्ट का एक आया था रेफरेंस। चलो बच्चों अपने पुराने लेक्चर को याद करके बताओ कि प्रेसिडेंट रूजवेल्ट का रेफरेंस कहां पे आया था। प्रेसिडेंट रूजवेल्ट का रेफरेंस आया था कहानी के शुरू में जब चार्ली तुमसे ये कह रहा था कि स्टैम्प कलेक्शन का मतलब ये नहीं होता कि हर कोई वेकिंग ड्रीम विश फुलफिलमेंट का पेशेंट है। प्रेसिडेंट रूजवेल्ट भी तो स्टैम्प कलेक्शन करते थे, तो क्या वो भी इसके पेशेंट थे? नहीं। प्रेसिडेंट रूजवेल्ट का रेफरेंस आया था, प्रेसिडेंट रूजवेल्ट का जो प्रेसिडेंट होने का टाइमलाइन था वो था 1933 टू 1945। देखो कहानी चल रही 1950s में, रूजवेल्ट का रेफरेंस आया जो प्रेसिडेंट कब से कब तक थे? 1933 से 1945। यानी क्या बढ़िया एग्जाम्पल है, एकदम 45 में ये व्यक्ति प्रेसिडेंट से हटता है और उसका एग्जाम्पल 1950s के स्टोरी में दिखाया जाता है, मतलब जस्ट पहले का प्रेसिडेंट। कितना अच्छा एग्जाम्पल है, एकदम टाइम मैच कर रहा है। एक और देखो इस कहानी में आगे जाकर तुम देखते हो कि वो जब फर्स्ट लेवल से सेकंड लेवल पे जाता है तो उसको एक ट्रेन दिखाई पड़ती है, ट्रेन जो ट्रेन का नाम था 20th सेंचुरी ट्रेन। 20th सेंचुरी ट्रेन के बारे में हम तुम्हें बताए थे कि ये ट्रेन 1902
से 1967 के बीच में चलती थी, उसके बाद चली ही नहीं, फिर बंद हो गई। और ये कहानी किस वक्त की है? 1950s की। फिर देखो टाइम कितना सही मैच किया है। तो अगर कोई पढ़ा लिखा आदमी, हिस्ट्री का जानकार आदमी भी अगर इस स्टोरी पे रिसर्च करे तो एकदम हर चीज परफेक्टली मैच कर रही है। चार्ली को 20th सेंचुरी ट्रेन दिखी और 20th सेंचुरी चार्ली 1950s में था, और उस ट्रेन का टाइमिंग भी कितना, ईयर भी कितना सही मैच कर रहा है। और आगे बढ़ते हैं। जब चार्ली थर्ड लेवल पे गया, हम यहां लिखते हैं विजिट टू थर्ड लेवल। जब चार्ली थर्ड लेवल पे गया, हिज विजिट टू थर्ड लेवल, तो वहां उसने क्या क्या चीजें देखी। चार्ली वहां जाके उसने देखा गैस लाइट्स वर पॉपुलर इन 1800s। चार्ली किस डेट में गया था? 1894। देखो क्या बढ़िया मैच किया। चार्ली ने वहां जाकर देखा, एक लेडी दिखी उसको जो लेग ऑफ मटन स्लीव वाला ड्रेस पहनी थी। लेग ऑफ मटन स्लीव वाले जो ड्रेस थे, इट वॉज पॉपुलर इन 1830s एंड उसके आगे के पीरियड में पॉपुलर था वो, जो लेडीज लोग पफ वाला ड्रेस पहनते थे। आई टोल्ड यू पफ वाला ड्रेस। सो 1830s के बाद के पीरियड में ये पॉपुलर था। चार्ली किस वक्त था? 1894। फिर क्या बढ़िया रेफरेंस, देखो एकदम 1800s के रेफरेंसेस दिखाई पड़ रहे हैं, कपड़े, गैस लाइट। चार्ली को एक समय में एक कंपनी थी करियर एंड ईव्स, इसकी लोकोमोटिव दिखी। आई टोल्ड यू ये कंपनी वर्क करती थी 1835 से लेकर 1907। इसके बाद ये कंपनी एक्टिव नहीं रही। चार्ली किस वक्त था? 1894। चार्ली था जून 11, 1894। एक बार यहां ठीक से लिख दें तुम्हारे लिए। चार्ली किस तारीख में गया था? चार्ली गया था जून 11, 1894। और ये जो कंपनी थी, इट स्टॉप्ड टू फंक्शन इन 1907। चार्ली वाज इन 1894। फिर क्या बढ़िया एकदम मैच किया आके। चार्ली को उसके बाद क्या हुआ? चार्ली को एक न्यूज़पेपर दिखाई दिया, द न्यूज़पेपर विच वॉज नेम्ड द वर्ल्ड न्यूज़पेपर जो उसको वहां पे दिखाई पड़ा, वो कब से कब तक छपता था? इट वॉज पब्लिश्ड बिटवीन 1860 to 1931। फिर देखो क्या बढ़िया मैच किया। अखबार छपता ही था 1860 से 1931 में, एंड चार्ली वाज इन 1894। फिर क्या बढ़िया मैच किया। देखो हर एक चीज कितने अच्छे से मैच कर रही है। उसके बाद तुमने देखा कि उसको प्रेसिडेंट क्लीवलैंड का न्यूज फोटोग्राफ दिखा उस न्यूज़पेपर पे, प्रेसिडेंट क्लीवलैंड। हम लोग पढ़ चुके हैं बच्चों ये सब चीजें। प्रेसिडेंट क्लीवलैंड प्रेसिडेंट कब से कब तक थे? 1893 से 1897। वाओ, 1894 में चार्ली गया है और उसको कौन दिखा, किसका न्यूज दिखा? प्रेसिडेंट क्लीवलैंड का। बच्चों ये देखो चार्ली ने क्या लॉजिकली पुट किया है तुम्हारे सामने, कि तुम में से कोई भी चार्ली की बात को काट नहीं सकता कि चार्ली थर्ड लेवल पे गया नहीं है, झूठ बोल रहा है। चार्ली की सारी बातें इतनी सही, इतनी लॉजिकल हैं कि तुम एक भी फैक्ट से इसको काट नहीं सकते। व्हाई इज चार्ली मेंशनिंग सो मेनी थिंग्स टू यू? टेल मी, व्हाई इज चार्ली मेंशनिंग ऑल दीज थिंग्स टू यू? My dear children, Charlie is mentioning so many things and bringing so many instances and examples and things and places and people and companies to make you believe that Charlie had really been to the third level, and nobody can deny it. All facts hint towards only one thing, that yes, Charlie had visited the third level. Uske baad dekho, यहां तक हम पढ़ लिए।
ये हमारा हो गया विजिट टू थर्ड लेवल। इसके बाद देखो, जब चार्ली किस तारीख को गया, जून 11, 1894 को थर्ड लेवल गया, ही विजिटेड थर्ड लेवल ऑन जून 11, 1894, और उसने ये सारी चीजें देखी। ये सब कितना बढ़िया इशारा कर रहा है। और देखो, जब वो बाद में उसने देखा, वो जो फर्स्ट डे कवर देखा, उसने फर्स्ट डे कवर पे किस देखा जाए यहां बेटा, फर्स्ट डे कवर पे उसने कौन सा स्टैंप देखा, प्रेसिडेंट गारफील्ड का। अब बताओ वो स्टैंप पे तारीख क्या थी, उस स्टैंप पे तारीख थी जुलाई 18, 1894। तो अगर जुलाई 18, 1894 का वो तारीख का वो एनवेलप था, तो जरूर वो स्टैंप उसी तारीख को छपा होगा, और उस स्टैंप पे थोड़े पहले के आदमी का फोटो होना चाहिए। उस स्टैंप पे उसी आदमी की फोटो होनी चाहिए जो उससे थोड़ा पहले एग्जिस्ट करता था। किसकी फोटो थी, प्रेसिडेंट गारफील्ड की, और प्रेसिडेंट गारफील्ड 1881 में यूएस प्रेसिडेंट थे, जस्ट 6 महीने के लिए, 1881। यानी 1881 के प्रेसिडेंट की फोटो उस स्टैंप पे थी। जो स्टैंप किस तारीख को पब्लिश हुआ था, जुलाई 18, 1894 को पब्लिश हुआ था, और वो लगा हुआ था। और उसके बाद तुमने देखा कि सैम की चिट्ठी जिसपे डेट क्या थी, जुलाई 18, 1894। इन दोनों में देखो कि चार्ली गया जून 11 को और सैम का लेटर आया जुलाई 18 को। इस बीच में भी 1 month का गैप एग्जिस्ट कर रहा है। ये सारी चीजें एक तरफ इशारा कर रही हैं कि चार्ली इज अ हाईली लॉजिकल पर्सन, ही हैज ब्रॉट इन सो मेनी थिंग्स सो नाइसली टुगेदर टू मेक यू बिलीव दैट ही इज नॉट लाइंग, हिज ब्रेन इज वर्किंग परफेक्टली फाइन, ही इज नॉट ट्राइंग टू एस्केप फ्रॉम एनीथिंग, एवरीथिंग इज परफेक्टली ऑल राइट। बट आफ्टर स्टार्टिंग द होल स्टोरी, यू एंड आई सो वेल अंडरस्टैंड दैट चार्ली इज सफरिंग फ्रॉम वेकिंग ड्रीम विश फुलफिलमेंट। एक बार हम लोग इस स्टोरी का लास्ट पार्ट को के क्वेश्चंस को यहां पे एक बार देख लिया जाए। व्हाट आर द क्वेश्चंस? द क्वेश्चंस आर, डू यू थिंक दैट द थर्ड लेवल वॉज अ मीडियम ऑफ एस्केप फॉर चार्ली? व्हाई? यस, वी डू बिलीव दैट थर्ड लेवल was a medium of escape for Charlie, because through the third level he wanted to escape to Gettysburg of 1894. What do you infer from Sam's letter to Charlie? Infer means understand. What do you understand? What do you conclude from Sam's letter to Charlie? We infer that Sam has gone to Gettysburg, Illinois, in the world of 1894, and he is writing a letter to Charlie. But that's not true. We logically understand that Charlie's mind is imagining this because he is getting a resistance from his psychiatrist friend Sam Wiener, who had been telling him that Charlie suffers from waking dream wish fulfillment. So Charlie's brain, so as to break this resistance, starts to imagine that Sam Wiener, his psychiatrist friend, himself has escaped to Gettysburg, Illinois through third level, and third level really exists, and everything is perfectly all right. So Charlie gets a reason to go ahead and find the third level again and again. बच्चों, इस क्वेश्चन का आंसर को तुम्हें कॉपी में अपने नोट कर लेना चाहिए, अपनी बुक में नोट कर लेना चाहिए, वीडियो को फिर पीछे करके इस बात को पूरा नोट कर लेना। We're going to the third question. The modern world is full of insecurity, fear, war, worry, and stress. What are the ways in which we attempt to overcome them? How do we overcome them? See,
each of us tries to overcome these things in his or her own way. हम में से हर कोई इससे लड़ता है, इन चीज़ों से लड़ता है, इनको इनसे निकलने की कोशिश करता है in our different ways. Somebody listens to music, somebody dances, somebody practices yoga, somebody practices meditation, somebody exercises. So there are various ways you try to overcome these stresses. Next question, do you see any intersection of time and space in this story? Yes, yes, we do find an intersection. Where do you find intersection? At so many places. When Charlie goes to third level, suddenly from a world of 1950s, he slips into a world of 1890s. Then he comes back again to the world of 1950s. Then he imagines that Sam Wiener has gone to the world of 1890s. Then he gets a letter from Sam Wiener from the world of 1890s. So constantly there is an intersection of time and space. Uske baad aage question hai, apparent illogicality sometimes turns out to be a futuristic projection. Discuss. Apparent illogicality. Apparent, the word apparent means something which is seemingly on the surface. Something which is seemingly on the surface. Visibly, seemingly on the surface. So, koi apparent illogicality kabhi kabhi futuristic projection hota hai. Discuss. Bilkul. Ye kahani dekhne mein to bachchon gajab ki illogical kahani hai. अजीब सी बकवास, absurd तरीके से कहानी में चीजें आगे पीछे हो रही हैं, लेकिन इस कहानी को पढ़ के, इस illogicality को देखकर भी हम future को project कर पा रहे हैं कि future कैसा हो सकता है. The future can be so stressful for any of us as it has become for Charlie. So we get to project ourselves in the future with this apparent illogicality. Agla question hai bachcho, philately, what is the meaning of philately? Philately is stamp collection. What is the meaning of the word philately? Philately means stamp collection. Philately helps keep the past alive. Means stamp collection helps you keep the past alive. Yes, stamp collection does help us to keep the past alive. Kyunki hum stamps ko dekh dekh kar, kabhi kabhi un stamps ko nihar nihar kar, dekh dekh kar, purani duniya mein chale jaate hain, un dino mein, us khush duniya mein. Discuss other ways in which this is done. What do you think of the human tendency to constantly move between the past, the present and the future? Tum kya sochte ho insaan ke baare mein ki insaan क्यों पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर में जाना चाहता है? क्योंकि इंसान के माइंड की फितरत ऐसी है. ह्यूमन बीइंग इज अ वेरी क्रिएटिव क्रिएशन. सो हिज ब्रेन इज वेरी वेरी क्रिएटिव. इट कैन इमेजिन, इट हैज द पावर टू शिफ्ट फ्रॉम प्रेजेंट टू पास्ट एंड इमेजिन द फ्यूचर. सो इट्स अ ह्यूमन कैपेसिटी टू डू दैट. नेक्स्ट, you have read Adventure by Jayant Narlikar in Hornbill, class 11. Tum aur hum milke pad chuke hain is kahani ko, Adventure ko. In dono kahaniyon ko compare karo ki kaise fantasy aur reality ko dono mein interweaving ki gayi hai in dono kahaniyon mein. Us kahani mein bhi tum dekhe the ki kaise character present se past aur past aur parallel world ke beech mein aa ja raha tha. Aur is kahani mein tum dekh rahe ho ki kaise ye character प्रेजेंट से पास्ट में चले जाना चाहता है. वहां तो खैर पैरेलल यूनिवर्स में वो इधर उधर आ जा रहा था, लेकिन यहां पे प्रेजेंट से पास्ट, पास्ट से प्रेजेंट के बीच में आ जा रहा है. तो दोनों ही साइंस फिक्शन थी, वो भी साइंस फिक्शन थी, ये भी साइंस फिक्शन है. तो एक बार हमने 11th में एक साइंस फिक्शन पढ़ लिया, एक बार 12th में पढ़ लिया, एंड आई थिंक वी हैव वेरी वेरी सेटिस्फैक्टरीली डिस्कस्ड इट. इस चैप्टर का जो स्टडी मटेरियल तुम्हारे लिए बाद में अपलोड हो जाएगा, तुम उसको भी पढ़ के सारे क्वेश्चन आंसर देख सकते हो, एंड यू कैन गो डीप इनटू इट. तो ये चैप्टर हम लोग सक्सेसफुली खत्म कर चुके हैं. अब नेक्स्ट चैप्टर में, नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे. तब तक के लिए थैंक यू सो मच.